दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं खट्टी डकार से छुटकारा पाने के घरेलू उपाय के बारे में। दोस्तों अक्सर खराब पाचन की समस्या के साथ पेट की कई और परेशानियां भी होने लगती हैं। खट्टी डकार अक्सर गले और सीने में जलन का एहसास कराती हैं। कई घरेलू नुस्खे हैं जिनका इस्तेमाल कर खट्टी डकार से छुटकारा पाया जा सकता है। खट्टी डकार दूर करने के तरीके कई हो सकते हैं। खट्टी डकार यानी एसिडिक बर्फ आना एक सामान्य समस्या है। खान पान में जाने अनजाने कई तरह की लापरवाही से यह समस्या हो सकती है। खट्टी डकार आना और गले में तेज जलन होना एक आम समस्या है। हेल्दी डाइजेशन के लिए आप कई तरह के उपाय करते हैं, लेकिन कुछ सामान्य चीज़ों पर ध्यान देने से आप पाचन को इम्प्रूव कर सकते हैं। दोस्तों आइए जान लेते हैं खट्टी डकार से तुरंत छुटकारा पाने के घरेलू तरीके के बारे में। नंबर 1, नींबू पानी है कमाल। दोस्तों सीने में जलन और खट्टी डकार से छुटकारा पाने के लिए नींबू पानी काफ़ी फायदेमंद हो सकता है। नींबू पानी को आप सुबह के समय अपनी रूटीन में शामिल कर सकते हैं। यह आपके शरीर को डिटॉक्स करने का भी काम करता है। साथ ही नींबू पानी वजन को कंट्रोल में रखने में भी मददगार माना जाता है। खट्टी डकार से छुटकारा पाने के लिए नींबू पानी में काला नमक मिलाकर सेवन करें। नंबर 2, मीठी दही। दोस्तों अगर सुबह नींबू पानी के बाद भी समस्या बनी हुई है तो आप दिन में मीठी दही का सेवन कर इस समस्या को दूर कर सकते हैं। दही खाने से आपको पेट और सीने की जलन से राहत मिलती है। दही गट हेल्थ के लिए भी काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। एक्सपर्ट्स भी रोजाना 1 कटोरी दही का सेवन करने की सलाह देते हैं। दही में लैक्टिक एसिड होता है जो आपके पेट को ठंडा और पाचन को सही करने का काम कर सकता है और खट्टी डकार की समस्या को दूर कर सकता है। नंबर 3, सौंफ का पानी। दोस्तों अगर आप रात को खट्टी डकार आने की समस्या हो रही है तो आप रात के समय सौंफ के पानी का सेवन कर इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। आप सौंफ के पानी को भी अपनी रोजाना डाइट में शामिल कर सकते हैं। सौंफ के पानी के स्वास्थ्य लाभ कई हैं, खासकर यह पेट के स्वास्थ्य को हेल्दी बनाए रखने में मददगार माना जाता है। सौंफ पाचन को बेहतर बनाती है और एसिड बनने की प्रक्रिया को रोकने में मददगार है। दोस्तों अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।